वी वर डिफाइनिंग डिफरेंट टर्म्स कमिंग इन द चैप्टर, फोर्स रह गया था, फोर्स क्या होता है, बस पुश और पुल, स्पीड ऑल्सो. सो फोर्स इज अ पुश और पुल दैट चेंजेस और टेंड्स टू चेंज. अगर चेंज नहीं कर पाया, फॉर एग्जाम्पल कोई दे सकते एग्जाम्पल कहाँ पे चेंज नहीं कर पाया. फॉर एग्जाम्पल आप वॉल को पुश कर रहे हो और आप पुश नहीं कर पाए, ठीक है. तो फोर्स इज अ पुश और पुल दैट चेंजेस और टेंड्स टू चेंज. अगर चेंज नहीं कर पाता तो उसकी टेंडेंसी वॉज टू चेंज और टेंड्स टू चेंज द स्टेट ऑफ मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट, इट्स स्पीड, इट्स डायरेक्शन और इवन द शेप. So these are all the effects of force also covered in the same definition. And then we defined inertia. Kaun batayega ek bar? What is inertia? Property of a body to resist to any change in its state of rest or uniform motion when acted upon by a net external unbalanced force. So maine aapko kaha tha, jab ek force act karega तब वो चेंज लाने की टेंडेंसी रखेगा और बॉडी उस चेंज को रेजिस्ट करेगी. दैट रेजिस्टेंस दैट इज कॉल्ड इनर्शिया, ठीक है. दैट इज कॉल्ड इनर्शिया. देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ इनर्शिया, इनर्शिया ऑफ रेस्ट, इनर्शिया ऑफ मोशन, इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. इनर्शिया ऑफ रेस्ट, property of a body to resist to any change in its state of rest only. अब हम motion नहीं बोलेंगे, सिर्फ state of rest when acted upon by net external unbalanced force. motion के time में हम बोलेंगे सिर्फ state of motion, uniform motion. direction भी आ जाएगी कि direction भी कहीं नहीं हो रही provided. और third में change in previous direction, ठीक है, ये आ जाएगा. fine, चलिए उसके बाद inertia of rest ke examples. And this is the way how we can draw concept map. Aise hi hum map bhi draw karte hain. Chalo, inertia of rest ke example, carom board ka tha, card and coin experiment was there, carpet is beaten with a stick, aur bus wale examples the na. Most famous example, a tree is shaken, the fruits fall down, ye sab. Theek hai? To yes, so first of all let us discuss when a card is flicked away, the coin kept on the card falls directly into the tumbler. What is the reason? Kaun bataye? Achhi tarah se explain karna. Kaun bataye? When there is a card coin experiment, jiski video show ki thi maine, card has been kept over it and there is a coin, theek hai, upar uske. So when the card is flicked away, the coin falls into the glass tumbler. What is the reason? कार्ड बोर्ड बोला आपने, कार्ड प्लेइंग कार्ड, यस. आप बताओ. Because they are at rest, so that's why they possess inertia of rest. अब why it falls down under its weight, है ना? तो वो तो हमने बता दिया कि coin will remain at rest because force has not been applied on the card directly. But why it will fall into the tumbler? Because of gravity, because of its weight. हाँ, यदि under its weight हम कहते हैं, तो gravity आ जाएगी. So under its weight, it will fall directly into the glass tumbler. बिल्कुल. हाँ, all MCQs will be there. ठीक है? चलिए. Next है उसका example carom coins का. So when only and only last carom coin is hit out of a heap of carom coins, then what happens? Only the last coin moves, other coins don't fall. What is the reason? Again the same thing, force has been applied on the last carom coin, it has to move, but other coins won't move
because of inertia of rest. And this is due to Newton's first law of motion. That should be your first statement. Force P what travel होगी कहाँ लास्ट पॉइंट को हमने फोर्स अप्लाई किया है हमने डायरेक्ट फोर्स लगाया उसके ऊपर है ना तो उसको तो मूव करना ही पड़ेगा तो सारे मूव कर देंगे आप ये कह रहे हो वो तो वन एंड द सेम थिंग है जिसपे फोर्स लगाओगे वो मूव करेगा जिसपे नहीं लगाओगे वो वहीं पे रहेंगे क्यों रहेंगे इनर्शिया ऑफ रेस्ट वही सेम वो तो आपने फोर्स ही लगाया ना वो तो आगे ट्रांसफर होगा ही होगा वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट दैट राइट नाउ हम इनर्शिया की बात कर रहे हैं कि जो पॉइंट जिसपे फोर्स नहीं लगा वो क्यों नहीं मूव करेगा जबकि उसके साथ कॉन्टेक्ट में था नीचे वाले कॉइन को हिट किया ऊपर वाले क्यों नहीं मूव किए वो क्यों नहीं गिरे क्वेश्चन ये है यहाँ इस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं हम ये नहीं कह रहे कि एक कॉइन है तो वो हिट करेगा दूसरा कॉइन जो उसको फोर्स जाएगा तीसरे को हम ये कह ही नहीं रहे वो न्यूटन सेकेंड लॉ कि जिसपे फोर्स लगाओगे वो एक्सेलरेट हो जाए ठीक है चलो अब उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल व्हेन अ बस इज स्टेशनरी एंड द बस स्टार्ट्स मूविंग सडनली द पैसेंजर्स दे फील अ जर्क इन द बैकवर्ड डायरेक्शन व्हाई क्या रीजन है आप बताओ व्हेन द ड्राइवर ऑफ अ बस स्टार्ट्स द बस सडनली द पैसेंजर्स एक्सपीरियंस अ जर्क इन द बैकवर्ड डायरेक्शन व्हाई ठीक है चलो बैठ जाओ अब क्या हुआ कि पैसेंजर्स वर एट रेस्ट अलोंग विद द बस बस वाज आल्सो एट रेस्ट सो पैसेंजर्स दे पजेस इनर्शिया ऑफ रेस्ट इन द बिगिनिंग राइट व्हेन द बस सडनली स्टार्ट्स मूविंग फॉरवर्ड दे विल रेजिस्ट दैट चेंज बाय मूविंग देयर बॉडी इन द बैकवर्ड सो देयर बॉडी विल नॉट एक्सेप्ट दैट चेंज इंस्टेंटली their body will resist that change in forward direction by reacting in the opposite backward direction ye reason wo tab aayega aapka jab driver ekdam se brake laga deta hai hum aage ko girte hain tab aap bataoge ki aap motion mein the you had inertia of motion jab driver ne bus rok di to feet ko rukna pada because your feet were in contact with floor of the bus and since the bus has stopped your feet have stopped They have to come to rest क्योंकि वो तो contact में है floor के साथ but upper part of your body is still in motion for a moment so you will fall in the forward direction this does not apply when the bus suddenly starts moving क्योंकि अभी तो motion share ही नहीं किया आपने वो एकदम से start होगा आपकी body उस change को resist करेगी by reacting in the opposite direction बस आगे गई है तो body आपकी पीछे move करेगी backward direction में move करेगी to show the opposition to show the resistance It will oppose that change and have a feeling of rest for a moment. ठीक है तो एक मिनट के लिए उसको ऐसे लगेगा कि मैंने उसकी मोशन फॉरवर्ड मोशन को कैंसिल कर दिया है तो उसको एक मोमेंट के लिए रेस्ट की फीलिंग आएगी क्योंकि इट वॉज एट रेस्ट आफ्टर दैट वेन द बस विल स्टार्ट मूविंग स्मूथली द बॉडी विल ऑल्सो आर बॉडी या पैसेंजर्स बॉडी विल ऑल्सो कम इन मोशन नाउ दे विल स्टार्ट पोजेसिंग इनर्शिया ऑफ मोशन अब उनमें इनर्शिया ऑफ मोशन आ ठीक है क्लियर चलिए ये हो गए रेस्ट के अब मोशन में मोशन वाला एक तो बता ही दिया दूसरा है व्हेन अ मैन स्टैंडिंग इन अ मूविंग बस सडनली जंप्स आउट ऑफ द बस ही विल फॉल विद हिज हेड इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन अगर चलती बस से कोई जंप करे उसके लिए एक जगह पे खड़े रहना बहुत मुश्किल आगे को गिरेगा ही गिरेगा तो उसका रीजन भी यही है क्योंकि वो जब बस में खड़ा था ही वॉज पोजेसिंग इनर्शिया मोशन ही वॉन्टेड टू रिमेन इन मोशन हिज बॉडी वॉज इन मोशन But when he jumps out of the bus and his feet come to the contact with the ground, the feet have to come to rest. उसके feet को तो रुकना ही पड़ेगा क्योंकि वो ground के साथ contact में आ गए हैं. But upper part of his body will still be in motion for a moment, so he will always fall in the forward direction. He can't stand stationary. वो एक जगह पे खड़ा रह ही नहीं सकता. ठीक है? Clear?
पीसा टॉवर, क्या कह रहे हो? गैलीलियो ने क्या किया था? हाँ, ये न्यूटन्स लॉ से पहले गैलीलियो गैलीली ने एक्सपेरिमेंट किया था, दैट इज गिवन इन एनसीआर, तो वहीं से न्यूटन ने आगे कंटिन्यू की. मतलब ये इनिशिएशन आप कह सकते हो उन्होंने. हाँ जी, हाँ, ये इसका इनर्शिया मोशन का. Why does an athlete run certain distance before taking a long jump? So I told you कि अगर हम एक जगह पे खड़े खड़े जंप मार देंगे ना, तो हमारी बॉडी पहले रेस्ट पे थी, वो एकदम से मोशन में नहीं आ जाएगी. मोशन में आने से पहले वो कुछ रेजिस्टेंस शो करेगी, तो हमारा टाइम भी एनर्जी भी उसमें वेस्ट हो जाएगी, एंड वी वॉन्ट बी एबल टू टेक अ लॉन्ग जम्प. तो इसलिए क्या करते हैं एथलीट, फर्स्ट दे रन सर्टन डिस्टेंस, दे ब्रिंग देयर बॉडी इन मोशन, सो दैट व्हेन दे टेक अ लॉन्ग जम्प देयर एनर्जी इज नॉट वेस्टेड इन शोइंग रेजिस्टेंस अगेंस्ट द चेंज इन स्टेट. स्टेट चेंज करने वाली कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी उस टाइम पे, बॉडी ऑलरेडी मोशन में आ चुकी होगी, एंड इट विल हेल्प इन इन टेकिंग अ लॉन्गर जम्प. तो उससे वो एक लॉन्ग जम्प ले लेगा, मोशन में आ चुका होगा तो ज्यादा वो मूव कर पाएगा, ज्यादा जम्प लेगा. टम्बलिंग मीन्स वो जो टम्बलिंग, समर सॉल्ट. देर इज सम डिफरेंट कॉन्सेप्ट, दे कर्ल देयर बॉडी. ठीक है, वो अपनी बॉडी का, जैसे डाइवर है, स्विमर है, वो एक डाइविंग बोर्ड से जंप करके कर्ल करते हुए बॉडी को एकदम से स्मूथली वाटर में वो स्विफ्ट कर जाता है और दूसरी जगह से निकलता है. वही चीज यहाँ पे भी, तो उसमें क्या होता है कि बाय कर्लिंग हिज बॉडी एंड बाय डूइंग लाइक दिस, है ना, बाय कर्लिंग देयर बॉडी दे आर डिक्रीजिंग द डिस्टेंस फ्रॉम द, उसमें कॉन्सेप्ट डिफरेंट लगेगा. दे आर डिक्रीजिंग यू कैन से डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सेस ऑफ रोटेशन, तो उससे उनकी स्पीड बढ़ जाती है, तो दे गेन मोमेंटम. मोमेंटम गेन करने के बाद दे आर एबल टू कवर लॉन्ग डिस्टेंस इन वाटर. अगर कोई डाइवर बाहर से ऐसे ही जंप करे तो ज्यादा डिस्टेंस वाटर में कवर नहीं कर पाता, पर अगर वो समर सॉल्ट परफॉर्म करके उसमें जाए तो वो ऑलमोस्ट क्वार्टर लेंथ कवर कर ले, तो उससे वो मोमेंटम ज्यादा गेन कर ले, तो वो न्यूटन सेकेंड लॉ का कॉन्सेप्ट. हाँ वही ना, उसकी अपनी एंगुलर स्पीड वो कम कर लेता है ना, रोटेशन की स्पीड को, अपनी बॉडी को कर्ल कर ले करके उनकी रोटेशन की स्पीड कम हो जाती है, तो जब स्पीड कम होगी उनका बैलेंस ज्यादा बनता है, तो फिर वो खड़े हो सकते हैं एक जगह पे वो स्टैंड हो सकते. अब जब कोई बस से जंप मारता है तो उसकी पूरी बॉडी जो है वो एक तरह से एक्सपोज है, उसकी आर्म्स और लेग्स आप इमेजिन करो, हवा में से कोई जंप मार के आया नहीं, पूरी बॉडी उसकी स्कैटर हो जाती, उतने एरिया इंक्रीज हो जाता, ये आप उस तरह से इमेजिन कर सकते हैं. अब वो अपनी बॉडी को किसी मतलब कर्ल करके फिर वो खड़ा हो जाता है, उससे अपना एरिया रिड्यूस कर लेता है, एक्सेस ऑफ रोटेशन से उसका डिस्टेंस कम हो गया, उसकी स्टेबिलिटी आ जाती है उसकी बॉडी में, उसकी एंगुलर स्पीड रोटेशन की कम हो जाती है, वो थोड़ा डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, तो यहाँ पे मत आप मैंशन कर लें. तो मोशन के एग्जाम्पल क्लियर हो गए. ब्लेड ऑफ फैन, ये वाला एग्जाम्पल भी था, when a rotating fan is switched off the blades keep on rotating for some time, so blades kuch der rotate karte rehte hain, to uska reason ye hai because of momentum gain, theek hai, ya because of inertia motion, when the fan was rotating the kya hota hai ki uske blades mein motion hai, wo they possess inertia motion, and then what happens, kya hota hai, acha, ठीक है, तो ब्लेड कीप ऑन रोटेटिंग फॉर सम टाइम, फर्स्ट लॉ ये है, फर्स्ट लॉ ही कर रहे हैं हम, इनर्शिया मोशन कर रहे हैं, इनर्शिया मोशन, फैन मूव कर रहे हैं ना, इसके ब्लेड्स रोटेट कर रहे हैं, दे पोजेस इनर्शिया मोशन, सो व्हेन वी विल स्विच ऑफ द फैन
the blades of the fan will keep on rotating for some time until the friction of air, resistance of air stops them, brings to them to a stop. मैंने आपको बताया था अगर हम फैन को वैक्यूम में चलाएं हमेशा मूव करता रहेगा चाहे बंद भी कर दें, क्योंकि कोई एयर नहीं होगी, कोई फ्रिक्शन ही नहीं होगा उसको रोकने के लिए, तो फैन वैक्यूम में हमेशा चलता रहेगा अगर परफेक्ट वैक्यूम में. देयर वोंट बी एनी रेजिस्टेंस ऑफ एयर देन, सो दैट्स व्हाई इट विल कीप ऑन रोटेटिंग बिकॉज ऑफ इनर्शिया मोशन, राइट. थर्ड है इनर्शिया डायरेक्शन. इसका एग्जाम्पल वही बस वाला. When the driver of bus takes a sudden circular inward turn, the passengers are thrown in the opposite outward direction, so they have to hold the seats tightly. So, आप seats को tightly hold करके बैठ जाते हो. उसका क्या reason है? हाँ, इधर से कौन explain करेगा? This is based on inertia of direction, but who will explain? परफेक्ट वैक्यूम आइडियली प्रैक्टिकली तो पॉसिबल नहीं है, बट लोग कर लेते हैं उसको जनरेट. आई विल शो यू अ वीडियो इन द नेक्स्ट वीक, तो उसमें देखना गैलीलियो गैलीली का कॉइन एंड फेदर एक्सपेरिमेंट में आपको दिखाऊंगी. तो उसमें उन्होंने फॉरेन कंट्री में इसको परफॉर्म किया हुआ है, इतने बिग वैक्यूम चैम्बर्स उन्होंने क्रिएट किए हुए हैं और वहाँ पर वो एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुली कर भी रहे हैं, उन्होंने वैक्यूम जनरेट किया है. तो लैब स्केल पे तो एक्सपेरिमेंट्स इसी तरह से करते हैं, वैक्यूम क्रिएट करके करते हैं. कॉइन एंड फेदर एक्सपेरिमेंट. वो तो प्रेशर का हो गया ना. हाँ, वैक्यूम जनरेट भी. हाँ, ही वॉज इटालियन साइंटिस्ट. हाँ, ही वॉज इटालियन साइंटिस्ट वॉन ज्यूरिक. वॉन ज्यूरिक ने किया था कि टीम ऑफ 12 हॉर्सेस कुड नॉट सेपरेट टू हेमिस्फीयर्स बिकॉज ऑफ वैक्यूम. थोड़ी सी पर जितनी भी थी काफी था उसके, उसको सेपरेट करना फिर भी मुश्किल है. ठीक है ना. हाँ, वो परफेक्ट वैक्यूम पूछ रही है, मतलब काफी है वो, उतना भी हम नहीं कर पाते हैं. हाँ, इधर हैंड रेस किया था गुरुपाल. आई थिंक यू हु विल एक्सप्लेन दिस एग्जांपल. व्हेन ड्राइवर ऑफ अ बस टेक्स अ सडन सर्कुलर इनवर्ट टर्न द पैसेंजर्स आर थ्रोन आउटवर्ड्स, व्हाट्स द रीजन? यस जिया मैम, दिस इज बिकॉज़ द इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. गुरुपाल तो म्यूट है, तो ये कैसे बोला? इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. हां यस बोलो. मैम, व्हेन द बस वाज मूविंग ऑन अ स्ट्रेट रोड देन द पैसेंजर्स हैड द इनर्शिया ऑफ दैट डायरेक्शन, बट व्हेन द ड्राइवर टेक्स अ सडन इनवर्ट टर्न देन द बॉडीज ऑफ द पैसेंजर्स डोंट एक्सेप्ट दैट चेंज इंस्टेंटली एंड टेंड टू फॉल इन द ऑपोजिट आउटवर्ड डायरेक्शन ड्यू टू इनर्शिया. हां बिल्कुल ठीक है. So the bodies of passengers, they resist that change instantly. क्योंकि कितनी देर से वो बस स्ट्रेट रोड पे जा रही, तो they possess the inertia of that direction. अब वो नहीं चाहते थे कि direction change हो. Driver ने एकदम से inward उसको turn कर दिया, तो वो उस change को resist करेंगे उनकी bodies by reacting in the opposite outward direction. ठीक है. Is that clear? All the examples of inertia are clear. Let us move on to the examples of Newton's second law of motion. Okay? So Newton's second law of motion, once again I repeat the statement, the rate of change of momentum is directly proportional to the force applied and the change takes place in the direction of force. So let us take up the examples. Batao kaun kaun se the examples? Newton's second law ke? एथलीट लोअर्स हिज हैंड्स व्हाइल कैचिंग अ बॉल, देन अ मैन फॉलिंग ऑन अ कच्चा फ्लोर एंड अ पक्का फ्लोर. ठीक है. क्या चाइनावेयर ग्लासवेयर रैप्ड इन स्ट्रॉ, शॉकर्स आर प्रोवाइडेड इन व्हीकल्स, बफर्स आर प्रोवाइडेड इन बोगीज ऑफ द ट्रेन्स,
ये सब एग्जांपल्स किए थे हमने मेनली, है ना। आप कौन सा कह रहे हो? जेवलिन। वो तो फर्स्ट लॉ हो गया ना, जेवलिन। ही सेइंग कि जेवलिन थ्रोअर रन सर्टेन डिस्टेंस बिफोर थ्रोइंग द जेवलिन, तो उसमें भी यही है कि अगर वो मोशन में नहीं आए भाग के तो उसका कुछ एनर्जी उसका रेजिस्टेंस को ओवरकम करने में यूज हो जाए, तो वो उसको हिंडर करेगा इन टेकिंग और थ्रोइंग इट टू अ लॉन्ग डिस्टेंस। सो ही ब्रिंग्स हिज बॉडी इन मोशन फर्स्ट बाय रनिंग, सो दैट इज इनर्शिया ऑफ मोशन। ठीक है, चलिए। एथलीट लोअर्स हिज हैंड्स व्हाइल कैचिंग अ बॉल। अब इसमें हम न्यूटन सेकेंड लॉ का फॉर्मूला यूज करेंगे, फोर्स इज इक्वल टू चेंज इन मोमेंटम ओवर टाइम, चेंज इन मोमेंटम। इन सभी एग्जांपल्स में वी वांट लेस फोर्स, फोर्स टू बी लेस, तो चेंज इन मोमेंटम लेस होगा और टाइम जो है वो मोर हो। बस ये चीज आपने याद रखी, सारे एग्जांपल्स न्यूटन सेकेंड लॉ मोशन के सभी एग्जांपल्स में आपका टाइम ऑफ इंपैक्ट हम इंक्रीज करेंगे, उससे मोमेंटम में चेंज स्मॉल होगा। सिंस फोर्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम, टाइम इज मोर, फोर्स विल बी लेस। सिंस फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू चेंज इन मोमेंटम इज स्मॉल, फोर्स विल बी स्मॉल। सो बोथ द फैक्टर्स विल वेरी इन सच अ वे दैट लेस फोर्स विल बी एक्सर्टेड, लेस फोर्स विल बी एक्सर्टेड ऑन द पर्सन। तो इसकी वजह से शॉकर से शॉक नहीं जर्क नहीं लगेंगे जो बैठा हुआ है, बफर्स की वजह से पैसेंजर्स जब ट्रेन की शंटिंग होगी कंपार्टमेंट ज्वाइन होंगे तो पैसेंजर्स को जर्क नहीं लगेगा जो अंदर बैठे हुए हैं। चाइना वेयर और ग्लास वेयर को हमने स्ट्रॉ में रैप किया हुआ है, उनको जर्क नहीं लगेगा, वो टूटेंगे नहीं। और जो पर्सन कच्चा फ्लोर पे गिर रहा है, सैंडी फ्लोर पे गिर रहा है, उसको ज्यादा चोट नहीं लगेगी क्योंकि ज्यादा टाइम लगा उसको उसके अंदर एम्बेड होने में, सैंड के अंदर धस जाएगा वो थोड़ा सा, तो उसमें टाइम ज्यादा लगेगा और मोमेंटम धीरे धीरे कम होगी, इसकी स्पीड धीरे स्लोली स्लोली कम होगी। तो चेंज इन मोमेंटम स्मॉल है, टाइम ऑफ इम्पैक्ट लार्ज है, तो लेस फोर्स लगेगा इन ऑल दीज केसेस। ठीक है, सो यू वोंट गेट इंजर्ड। एथलीट लोअर्स हिज हैंड, तो हम ऐसे करके हैंड लेके आते हैं, टाइम बढ़ा देते हैं, तो धीरे धीरे स्पीड कम होती है, मोमेंटम धीरे धीरे चेंज होती है। सो चेंज इन मोमेंटम इज स्मॉल, टाइम ऑफ इम्पैक्ट इज मोर, सो लेस फोर्स इज एक्सर्टेड ऑन आर हैंड एंड आर हैंड्स आर नॉट इंजर्ड। अगर आगे एकदम से एक हैवी चीज है, कीज ही है, सपोज बंच ऑफ कीज है, आप किसी को कैच कराते ऐसे ही कर ले तो ऐसे ऐसे करता है, उसके हैंड्स इंजर हो जाते हैं। अगर वो ऐसे करके करें कैच तो फिर उसको कुछ नहीं, ठीक है, तो कम फोर्स लगता है उसके हाथों पर। तो इन सभी का के बिहाइंड यही कॉन्सेप्ट है, दिस इज बिकॉज ऑफ न्यूटन सेकेंड लॉ एंड दिस इज द रीजन। अब आपको इनमें से कोई डाउट है कोई एक्सप्लेनेशन में तो पूछ लो, इन एनी पर्टिकुलर एग्जाम्पल इफ यू हैव एनी डाउट्स। ये पक्का फ्लोर है, सीमेंटेड फ्लोर है, इस पे आप गिरोगे आप एकदम से गिर जाओगे का टाइम थोड़ी लगेगा, तो टाइम कम लगा। आप इतनी लार्ज स्पीड से गिरे और एकदम जीरो हो गई स्पीड आपकी, मोमेंटम लार्ज मोमेंटम में चेंज हुआ, चेंज इन मोमेंटम इज लार्ज, सो फोर्स इज लार्ज आपकी बॉडी पे। आपने अर्थ पे ज्यादा फोर्स लगाया, उसने आप पे लगाया, तो आपको ज्यादा चोट लगेगी। वाटर में गिरे उसकी डेप्थ तक जाने में कह रहे हो टाइम, मतलब उसकी डेप्थ तक जाने के लिए, फिर आपको क्या होता है चोट लगती है, फिर चोट लगती है, फिर आप तो फिर काफी नीचे तक चले जाते हो ना, फिर और ज्यादा टाइम लगता है, फिर आपको इसलिए कुछ फील ही नहीं होता, आपको कोई इंजरी होती नहीं है, आपको कोई चोट थोड़ी ना लगती है, है ना। वो तो आपके चलो अंदर पानी पुनी चला जाता है वो बात लग गया, पर वैसे कुछ नहीं होता। पानी हो तो, पानी ना हो हाँ लगती, कुछ तो लगती है क्योंकि वो भी तो रिएक्शन देगा ना कुछ तो। हाँ करता ही है, क्योंकि आपने जितना फोर्स लगाना है उतना ही वाटर ने आप पे लगाना।
वही ना, उसने अपनी बॉडी को कर्ल किया है ना, तो उसका जो डिस्टेंस कम हो गया एक्सेस ऑफ रोटेशन से, तो डिस्टेंस कम होने से उसकी स्पीड जो है वो बढ़ जाती है। अगर डिस्टेंस कम हुआ तो स्पीड बढ़ जाती है, अगर डिस्टेंस ज्यादा हुआ तो स्पीड कम हो जाती है, लाइक दैट। तो वो ज्यादा दूर तक कवर करेगा डिस्टेंस, हाँ वही ना, ज्यादा एरिया ऑफ एक्सपोजर होगा, जितना ज्यादा वो उसको हिट करेगा उतना ज्यादा उसको वो इंटर्न रिएक्शन मिलेगा, तो उसको ज्यादा वाटर से हार्म होगा। अगर उसका कम पोर्शन बॉडी का टच कर रहा है वाटर को तो कम बैक रिएक्शन मिलेगी, बस दैट्स इट। हाँ जी, आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो आप भी पूछ सकते हो। न्यूटन सेकेंड लॉ के एग्जाम्पल्स क्लियर है स्टूडेंट्स? देन वी विल मूव ऑन टू द एग्जाम्पल्स ऑफ थर्ड लॉ। कल हमने सारी स्टेटमेंट्स की थी, आज हम सारे एग्जाम्पल्स कर रहे हैं, ठीक है? हाँ जी, चलिए पहले एग्जाम्पल्स ऑफ न्यूटन थर्ड लॉ कौन कौन से हैं बताओ। हाँ, रिकॉयल ऑफ गन, फायरिंग ऑफ बुलेट, रिकॉयल ऑफ गन, स्विमिंग इज देयर, वॉकिंग इज देयर, वर्किंग ऑफ रॉकेट्स एंड जेट प्लेन्स इज देयर, द केस ऑफ अ बोट, केस ऑफ अ हॉर्स पाइप, ये सब लॉन स्प्रिंकलर, लॉन स्प्रिंकलर वगैरह वो सब है। कौन सा? राइडिंग ऑफ साइकिल का क्या? देखो ये सिचुएशन क्लियर नहीं है ना यहाँ पे, कि किस चीज का मतलब, कि किस फोर्स की बात कर रहे हो यहाँ पे, इसको रहने दो। जो विजिबल एग्जांपल, लॉन स्प्रिंकलर, जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखाया था ना कि एक प्लास्टिक का पेपर कप था, उसके साथ दो स्ट्रॉज थी ऑपोजिट डायरेक्शन, तो वो ऑपोजिट डायरेक्शन जैसे जैसे वाटर फिल कर रहे थे वो कप रोटेट कर रहा था, वही है लॉन स्प्रिंकलर का प्रिंसिपल। उसके ऊपर एक रोटर सा लगा होता है और वो ऑपोजिट डायरेक्शन में नोजल्स होती है, तो वो जब ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्सेस लगते हैं एक इधर तो वो रोटेट करवाता है, अपोजिंग फोर्स होता है, तो उससे वो स्प्रिंकलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होता है। तो लॉन स्प्रिंकलर्स आर आल्सो बेस्ड ऑन न्यूटन्स थर्ड लॉ। और ये भी एक बहुत कॉमन एग्जांपल है कि सपोज कर लो कि कोई पर्सन स्विमिंग कर रहा है और वो किसी तरह से डेप्थ पे पहुंच गया है, पॉन्ड की या स्विमिंग पूल की, ही वॉन्ट्स टू कम ऑन टू द शोर, वो आ नहीं पा रहा है, तो क्या करना चाहिए उसको? अपना कैसे बढ़ाएगा? वो पूल की डेप्थ पे चला गया, वो ऊपर आना चाहता है सरफेस, वो वहां नीचे स्टक हो गया, कैसे आएगा बाहर? यूजिंग न्यूटन थर्ड लॉ कैसे वो बाहर आ सकता है? शोर नीचे है, वो डूब गया है, अब वो ऊपर कैसे आए? फ्लोर को आप इमेजिन करो, आप हो वहां पे, उस टाइम पे फ्लोर को पुश किया जाएगा, पॉसिबल है? आप तो ऐसे ऐसे हो गए ना, तो स्टेबल नहीं हो पाओगे उस टाइम। इसमें न्यूटन थर्ड लॉ कहाँ यूज हुआ? हाँ, गुरुपाल हैज एन आइडिया। हाँ बोलो गुरुपाल। मैम, ही विल पुश द वाटर डाउनवर्ड्स। वो तो वो सारा टाइम कर ही रहा था पर डूब गया ना, तो कैसे अब क्या करेगा? आप क्या करेगा बताओ, आप बताओ लास्ट व्हाट वी शुड डू। वो तो ऐसे कर ही रहा था पर उससे इतना फोर्स नहीं लगा पाएगा कि शोर पे आ जाए। तो इसके बुक्स में आपको ऐसे सिली क्वेश्चन मिलेंगे, वैसे ये प्रैक्टिकल नहीं है क्वेश्चन, बट इसका आंसर आप देखोगे बुक्स में ये लिखा हुआ है कि ही विल रिमूव हिज शर्ट एंड थ्रो द शर्ट इन ऑपोजिट डायरेक्शन और उससे वो ऊपर आ जाएगा, एक्शन मिलेगा। मतलब मैंने कहा सिली क्वेश्चन है बट उस टाइम पे उसके पास और कुछ नहीं है, वो अपनी शर्ट रिमूव करके उसको जोर से ऑपोजिट डायरेक्शन में फेंकेगा टुवर्ड्स द फ्लोर और उसको रिएक्शन मिलेगी जिससे वो थोड़ा अपलिफ्ट होगा ऊपर को आए। थर्ड लॉ हो गया ना, थर्ड लॉ हो गया ना। फ्लोर पे तो फेंको गई ना आप, आप मतलब कि आपने कोई चीज ऑपोजिट डायरेक्शन में फेंकनी, जैसे उसने अपनी जो स्विमिंग गॉगल्स हैं, स्विमिंग गॉगल्स वो फेंक दी, कुछ चीज ऑपोजिट डायरेक्शन, आपको पता है स्पेसशिप में
जो लोग स्पेस में ऐसे ही बाहर कहीं पे लॉस्ट हो जाते हैं, दे रिटर्न बैक टू देयर स्पेसशिप थ्रू दिस टेक्निक ओनली. दे थ्रो समथिंग इन द ऑपोजिट डायरेक्शन एंड ओनली देन दे आर एबल टू रीच इन दैट पर्टिकुलर डायरेक्शन वेयर दे वांट. तो कई लोग उससे वापस आते हैं अपनी स्पेस क्राफ्ट पे, स्पेसशिप. हाँ भाई, ये न्यूटन थर्ड लॉ. हाँ, वो देखो स्पेस में ना, स्पेस में बहुत सारी चीजें उड़ रही हैं, ठीक है ना, डेब्रिस जिसको कहते हैं. तो बहुत चीजें, किसी को कोई चीज रह गई, वो बाहर निकल गई तो उड़ना शुरू कर देती है, वो ऑर्बिटिंग स्टार्ट कर देती है. तो कोई भी चीज वो अगर फेंक दे ऑपोजिट डायरेक्शन में जो उसके रस्ते में आ रही है, तो ही कैन गेट बैक टू द ओरिजिनल रिवर्स डायरेक्शन. तो ऑपोजिट डायरेक्शन में फेंकेगा तो उस डायरेक्शन में आएगा. ओहो, उसको दिख रही है पर वो उधर को उड़ रहा है. उसको दिख रही है कि मैंने वहां जाना है पर वो जा नहीं पा रहा. ही इज फ्लोटिंग. तो वो कोई चीज ऑपोजिट डायरेक्शन में फेंक के, ऐसे फेंक के आगे जा सकते. वहां पे ग्रेविटी नहीं है ना, एयर ही नहीं. तो अगर एयर नहीं है तो किसको पुश करेगा, फिर उसको रिएक्शन नहीं ना मिल रही. तो पर कोई चीज फेंक के वो चीज उसको रिएक्शन दे, ऐसे मिल रही. ठीक है, तो इस तरह से सोचा करो, आपकी एयरली स्किल्स थोड़ी